नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामाधार और आप देख रहे हैं रामाधार पाठक ब्लॉग्स। क्या आपने रांची का ये शानदार नज़ारा देखा है? यह है झारखंड का प्रसिद्ध हुंडरू जलप्रपात, जहां स्वर्णरेखा नदी चट्टानों से नीचे गिरकर एक अद्भुत दृश्य बनाती है। बारिश के मौसम में इसकी खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है। अगर आप झारखंड घूमने आए तो हुंडरू फॉल को अपने लिस्ट में जरूर शामिल कीजिए। आपको हुंडरू फॉल कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। झारखंड की ऐसी ही खूबसूरत जगहों के लिए हमारे चैनल को फॉलो करना और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।